सीरियल लाने से अच्छा है तो मैं अपने लिए खुद काढ़ा बना लेता हूँ घर में। और देखो मैंने काढ़ा में क्या क्या डाला दिखाता हूँ आपको, लास्ट वीडियो तक बने रहना। ये रहा गाइस काली मिर्च, और डाला मैंने काली मिर्च हो गया, और डाला अजवाइन, इसमें से मैंने 2 चीज़ डाला, और तुलसी के पत्ते डाले मैंने जो हमारे इसमें है, तुलसी के पत्ते। थोड़ा डाला ये अदरक, और दिखाता हूँ तुमको मैंने जो दालचीनी डाली, ये रही तुम्हारी दालचीनी, और ये लाया था मैं काढ़ा। इन चीज़ों को डाला और मैं तुमको इनको खोल के दिखाता हूँ। देखो ये है तुलसी, और ये है तुम्हारी दालचीनी, ये है काली मिर्च, और ये है अजवाइन, और ये है तुम्हारा काढ़े का वो। और 1 गिलास मैंने पानी डाला था, और इसको आधा गिलास मैंने बनाना है। और ये फाइनली मेरा भी काढ़ा थोड़ा तैयार हो रहा है, थोड़ा देर लगेगी इसमें। और कैसी लगी आपको मेरी वीडियो और मेरा काढ़ा कैसा लगा, और इससे परमानेंट सही हो जाएगा ये मैं दावा के साथ मैं बोलता हूँ। जब आपको भी घर में खांसी होती है तो यही काढ़े का उपयोग करना। चलो बोला दूसरे वीडियो में मिलते हैं आपको। चलो ओके बाय। और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी लाइक सब्सक्राइब शेयर और कमेंट जरूर करना। फाइनली मैं काढ़ा मेरा बन के रेडी हो गया है, और ये रहा मेरा काढ़ा। और थोड़ा इसको छान देता हूँ। आप देखो कितना, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे मधुमक्खी का शहद नहीं होता, शहद वैसे टाइप का हो गया है। और मुझे इसको थोड़ा चम्मच से हिलाना पड़ेगा ऐसे। देखो दिख रहा है कितना, मतलब उसकी तरह आ रहा है ये, इसलिए तुम्हारा वो हो जाता है। मधुमक्खी का शहद बहुत गाढ़ा करना पड़ेगा, तब थोड़ा तुम्हारे शरीर को लगेगा, ये नहीं तो ये बेकार हो जाएगा। और आपको मेरा काढ़ा कैसा लगा ज़रूर बताना, और आप भी इस काढ़े को उपयोग जरूर करना। फाइनली काढ़ा हो गया रेडी, और इसको अब मुझे पीना पड़ेगा। बहुत ही कड़वा हो रहा है, इतना कड़वा कि मैं तुमको बता नहीं सकता। और जो फायदेमंद भी तो है, कड़वा हो रहा है तो। चलो अगली वीडियो में मिलते हैं। ओके बाय।